अपने व्हाट्सअप का रिंगटोन चेंज करना चाहते हो, अपनी मर्ज़ी मुताबिक मेमोरी कार्ड वाला रखना चाहते हो तो व्हाट्सअप पे आने के बाद 3 डॉट को ओके करना, उसके बाद सेटिंग्स को ओके करना, उसके बाद नोटिफिकेशन को ओके करना, उसके बाद नोटिफिकेशन टोन को ओके करना। ये सारा रिंगटोन इसका मोबाइल का अपना है। उसके बाद नीचे और भी ऑप्शन आपको दिखाता हूँ मैं। ये रिंगटोन्स में आ गया, यानी कि फ़ाइल मैनेजर, यानी कि अपने मोबाइल का भी रिंगटोन आप इसमें मेमोरी कार्ड का भी रिंगटोन रख सकते हो।